हेलो गाइस, कैसे सब लोग? वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज अपन दोबारा से खेलने जा रहे हैं लॉकक्राफ्ट। तो गाइस आपको जैसे पिछली वीडियो में पता होगा, जैसे मैंने वो क्रिकेट वाली वीडियो में कितनी बढ़िया वीडियो बनाई थी, उस पे नहीं एक लाइक आया नहीं सब्सक्राइब है। तो गाइस प्लीज उस वीडियो को जाकर लाइक एंड सब्सक्राइब करो। तो गाइस अपन आज बनाएंगे एक घर, और मैंने उस घर के लिए ये हल्का सा पहाड़ का ये साइज काटा है। देखते हैं इसमें वो आता ही नहीं आता। मेरे को गारंटी से पता है वो आ जाएगा। ये घटता हुआ लग रहा है मुझे तो। ओहो, स्विमिंग पूल इसको ले लेते हैं। गेट इन 0। पहले अपन ये गिफ्ट अच्छा लग रहा है पर नहीं लेना। पहले स्क्विड गेम का ये बना देते हैं आगे। इसको तो हटेगा ये। इसको और आगे बनाते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छा लगेगा ये। गाइस जितना बढ़िया बनेगा, इतना बढ़िया है, इतने अच्छे अच्छा पे चढ़ के बनाएंगे। ब्लॉक पे खड़े बिल्ड पे जाएंगे, स्क्विड गेम दबाएंगे एंड इसको इधर बिल्ड कर देंगे। हाँ बढ़िया लगा। वाह, ये व्यवस्था है नहीं ब्लॉक। चलो चलो स्पीड में बनाएंगे डॉल। चलो डॉल का बनाएंगे। डॉल उड़ पे खड़ी रहती है ना डॉल, उस डॉल का बनाने में जाएंगे। इधर इधर नहीं बनेगी, डॉल ये बनेगी ना, इधर नहीं बनेगी। इधर इस गेम का बनेगा, इधर बनेगी डॉल। डॉल को बनाएंगे पहले। डॉल का सर इधर से ये इधर छोड़ेंगे और बन गई डॉल। मैदान पूरा देखो जल्दी 19 पूरा कंप्लीट हो जाएगा ये। पहले इसका पूरी बॉडी लाइन कर लेते हैं, फिर इसका बनाएंगे। ठीक है, जो बॉडी कंप्लीट करेंगे और जोर से लगाएंगे। तो ये क्या करे उसके लिए ये कट करने पड़ेंगे। ये कट करने पड़ेंगे इस गेट के लिए। इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी। हाँ हर गेट पे। हाँ चलो यहाँ से काटना स्टार्ट कर दें। तो इसको एक बार यहाँ से गंदा लगेगा, पर ऐसे नहीं आता उसकी जरूरत थी बाहर की पूरी बॉर्डर की लगा देते हैं। पूरी शुरू से लेकर एंड तक की। देखो पेड़ कितने बढ़िया लग रहे हैं। कोई बंद नहीं, वो भी बात करना शुरुआत में कितना भागना पड़ेगा। मेरा फेवरेट गाना है मेरा पसंद। फेवरेट तो लग नहीं है मेरे को, कुछ और ही लग रहा है। पूरा कम करना पड़ेगा। वाह, इसको बनाना एक बार मैं बाकी देखूंगा। ये पूरी लाइन बन जाएगी, ये बन जाएगी ये। और मैं जीत चुका। डॉल बनाने पहले मेरे वो तो डॉल का इतना बड़ा मुंह।
ये लो आ गए अपन टॉप पे। नॉर्मल बनेगी तो ये अब सही लगेगा ना टॉप। या एक इधर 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 उसका आधा मुंह बचा है अभी तो। पहले बार इंजन गिफ्टी होना तो फिर ड्राइव को लेके आएंगे। ये क्या है? अच्छा गार्ड्स। इही हा हा हा। मैंने भी कह दी। पता नहीं कौन सी लैंग्वेज कहते हैं। इही हा हा हा। तो मैंने भी कह दी ही हा हा हा। तो एक बार अपन गार्ड बनाएंगे। अरे गाड़ी स्पीड गेम से छोटा है, मतलब भी डॉल से छोटा है। बनिया कहीं देखो बनी नहीं रखी आगे कितनी छोटी। हार्ट है छी छी छी। ये कैंप देखो ये बाबू लग रहा है और ये मैडम लग रही यार। कम से कम इसके कंधे तक तो ना कंधे तक कंधे तक भी नहीं आ रहा कंधे से भी दिख रहा है। अरे यार क्या बोलूं इसके गेम वालों को मतलब अभी ब्लॉक क्राफ्ट वालों को। हम तो इसका सिर तो ऊपर होना चाहिए ना। अभी तो आधा हुआ है। बन जाएगा ये बॉर्डर लाइन बनानी है। यस बिल्कुल ये फाइनली गाइस ना आधा बॉर्डर लाइन बन चुकी है। इधर की रेडी है थोड़ी और पीछे यस पहले इधर की बॉर्डर लाइन चेक हुई उधर से बची है ऊपर से बची है और ये पीछे से बची है। हाँ ठीक है तो ये इसी का बची डॉल खड़ी हुई दिखेगी पीछे से। और यार गिर गया। यहाँ पे तो डायरेक्ट ऊपर चलो अंदर डायरेक्ट मैं तो ब्लॉक ले रहा था कर लो भाई चले गए हाथ के नीचे इसके हाथ के नीचे इसके हाथ के नीचे और इसके तो हाथ हो जा रहा है। फिर देखो भाई कितनी बड़ी बची हुई है। तू गई यहाँ पे कैसे सही तेरी ऐसे परेशान कर देगा। हाँ यार दिमाग का लगा है अपर शॉट करना ऊपर पूरा नाम नहीं दिखेगा फिर लेकिन चलो को बुला के लाऊंगा। बनने से पहले देखना होगा ये पूरा उधर से इधर घूम के कोई मार देता है और याद करता है और बहुत तो बस ना काम है कंप्यूटर बन गई है देखो पूरा बना भी तो लगा था तो पहले बहुत उसके बाद गिफ्ट रखना जो जीतेगा वाला गिफ्ट कहाँ से बनेगा
मैंने को भी किया वाला अभी लास्ट एंड लास्ट ब्लॉक कहाँ करेगा लास्ट ब्लॉक। अरे यार ये भी तो कितने लेने हैं कहाँ पर। अरे अभी तो बहुत सारा है करोड़ कहाँ पर दिख रहा है दो रहो तो ऊपर भैया कहाँ पे रह रहा है कहाँ पे रह रहा है कहाँ पे रह रहा है ये पूरा बन तो चुका। अरे भाई दरवाजा भी दिख जाओ यार कहाँ पे रह रहा है ये कर चुके गाइस 31 फिनिश जगह से निकला कर दिया। तो गाइस स्क्विड गेम का ये ओए वुल्फ जाते हैं इसके पास इसको अपन कैद कर लेते हैं। ओए, यार, ये निकल जाएगा गारंटी। फालतू ब्लॉग अपन ही खरीद मेरे जैसे ये ब्लैक कलर का खरीद लूं मैं तो क्या चीज है। तो अब अपन बनाएंगे अब अपन बनाएंगे ये घर। अरे इस घर के अंदर बना दूंगा। ओके यार ये तो आ ही नहीं रहा उसे ऐसा तो दूर बन सकती है तो थोड़ा का वेट चलो रे यार क्या है बीच में आ रहे हो वो चल रहा है जल्दी जल्दी भाग के चल टाइम बच जाएगा बहुत। तो अब इसे बनाएंगे अपन जो अपन ने इतनी मिट्टी काटी थी उसके लिए घर ऐसे बनाएंगे पूरा चिपका के इतना बच रहा है ना जो मैं बना दूंगा। ओके इतना रहने दो बस इसको मैं बंद कर दूंगा बाद में बूंद इतने इसको इतना पूरा बना दूंगा। इसमें तो बहुत कम है 955 तो 5-10 मिनट में हो जाएगा 5-10 मिनट में क्या देर में जाएगा मात्र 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 नहीं 5 मिनट इसको पूरा मात्र हो जाएगा कितनी देर में बताओ 5 मिनट में बता दो मुश्किल से 5 मिनट कंप्लीट हो चुका है 3-4 नहीं 3-4 नहीं मान लो 2-3 ही मान लो हो जाएगा तो कंप्लीट जल्दी क्योंकि सेकंड फ्लोर कंप्लीट हो चुका है फर्स्ट फ्लोर अभी तक कंप्लीट नहीं हो चुका नहीं अरे वो भी क्या ये तो सेकंड फर्स्ट फ्लोर है रे यार कितने फ्लोर में डायरेक्ट लगा लो स्टार लगा लो। अरे पेड़ वहां से आ रहा है बीच में दे रहा है अरे अरे बच गया अरे यार मैं तो जा कोई बार जाने नहीं दे रहा कटे लगा हुआ मैंने सीढ़ियाँ पाई के लिए बना दी मैं ऐसे कूद के जा रहा हूँ देखो हाँ यार मैं भी देखो ये देखो कंप्लीट करते हैं यार अरे अरे बच गया नीचे से भी
चलो चलो नीचे चलो। अरे होने वाला है। एक सेकंड। अरे एंट्रेंस यहाँ से लूंगा। अब वहाँ जहाँ पे ब्लॉक नहीं लग रहा हो ना, वहाँ पे लग रहा है। अरे वो सही से नहीं लग रहा। पर फ्लोर का काम नहीं है अभी तक। काम मालिक देखने भी आ गया, देखो मास्टर में। तू नहीं है मकान मालिक, मैंने बनाया देखने। ऐसे ये है कौन गई, हर बार आता हूँ ना मैं, हर बार मिलता है मास्टर में। मैं कुछ बोलता नहीं हूँ। अरे लाइक तो देखे चल मेरी बंदे को, मैं बना रहा हूँ। वैसे तो मेरा फैन ही होगा जो देखने आया होगा। भाई सब्सक्राइब कर देना मेरे को, द नेक्स्ट लेवल गेमिंग 0001। ये यार अब कहाँ है? तो कंप्लीट जगह है। एक बार का टूर लेते हैं और ये आग लगाते जाते हैं। एक अंदर चलते हैं। Ah! Huh? इतनी जो खुद मतलब है नीचे का खुद जाएगा क्या इस फ्लोर पर। Yeah! Hey! टाइम लग रहा है इधर से लगाया मैंने। एक इधर एक इधर। इस कमरे में भी चमक चमक तो बालकोनी है। 3 फ्लोर बना दिया है आज मैं। यहाँ पे, यहाँ पे। अब देखता हूँ कौन सा कमरा छूटा हुआ है। यार तू चले जाना मार्केट, मैंने परेशान कर दिया कितनी देर में। पूरा कर मैं आगे आप लग गई। अब अपन ओ फ्लावर्स की साइड पे लगा के नहीं आए। अरे यार इसमें पता नहीं इसके ऊपर ये इसमें चारों साइड लगा देते इसमें लग गई रात। चल जा नीचे। हाँ फर्स्ट फ्लोर पे तो कोई बालकनी नहीं है। अब चलते हैं बाहर, यहाँ पे बनाएंगे एक एरोप्लेन ये इस साइड। तो गाइस इसमें आ गया, अब जल्द रेस्टोरेंट में जाएंगे। ये बनाऊंगे नहीं यार, एक बार ये बनाएंगे, इधर बनाएंगे थोड़ा। ये बनेगा कहाँ पे वे? लग ही नहीं रहा है यार कहीं भी, इतना बड़ा वर्ल्ड है यार। तो जाना पड़ेगा थोड़ा। योर ओन विलेज, विलेज से इसको सिटी बना दूंगा आराम से। एक ये बनाएंगे तो, अरे ऐसे नहीं ऐसे।
इधर बनाते हैं ना यार, मेरे को समझ में नहीं आता एरोप्लेन कहाँ बनाऊं। इस साइड बन नहीं रहा, पहाड़ पे बन नहीं रहा, परेशान कर रहा है तो। हाँ यार, इतना बड़ा सा तो लग जाएगा, पर वैसे अच्छा नहीं लगना ये। कहाँ बनाऊं इसको, ऐसे तो बन जाएगा ये। और इसके लिए अरे आई लगी तो नहीं रहा, यहाँ पे बन जाएगा आराम से। ये cannot place build है काइंड ऑफ फ्लैट एंड, अच्छा फ्लैट चाहिए, फ्लैट सीधा मेरे को प्लेन। भैया चलो देखो भाई, बढ़िया लग रहा है ना। इसको बनाएंगे, ये देखो यहाँ इतनी बड़ी जगह है। तो अब यहाँ पे एक बार एरोप्लेन स्पॉन करता है। थक गया मैं तो, कैसे पर स्पॉन नहीं हो रहा, बस अच्छा लग रहा है ना। कोई पहाड़ की वजह से छुप जाएगा बे यार, तो दिखाना ही क्यों है इसको, पीछे आके देख लेगा जिसको देखना है। क्या दिमाग है, ये टायर तो है ना अपने पास। मेरे को लगा टायर नहीं होंगे, ऐसी चीज ना दे तो मेरे पास है ही नहीं, तो मैं सब चीज ले लूंगी। अरे इसमें तो उस घर से भी ज्यादा ब्लॉक लगेंगे, तो ब्लॉक ऊपर बना दूंगा। तो भाई बड़े बड़े घर खरीद लो। इतना बड़ा है, तो इतने से उधर तक तो मैं यहीं तक आ गया। यहाँ पे खत्म हो गया। कोने के विंग्स, सॉरी पीछे के विंग्स। तो फिर उधर भी तो बनना चाहिए ना ये। अच्छा ये तो बीच का पार्ट है, मैं तो भूल ही गया था। बीच का पार्ट कर दिया मैं, 90 दबा के देखो क्या फिनिशिंग 90, 5 मिनट में बन गया प्लेन। और हाथों से बनाना अच्छा लगता है यार। ये देखो पूरा देखो भाई, लाइन दबाते जाऊंगा, जैसे ये 50 पे आ जाऊंगा फिर दबा दूंगा 50%, तो पहले 90 तो रहने दो। ऊपर कैसे जाऊं मैं बस, अब ये दिक्कत है। गाइस 58 हो चुका है, 50 को काटा कर बना चुका है, उसको दबाते दबाते अब इसको 58 दबा रहा हूँ। प्लेन जेट ये बन चुका है, ये कैसे है टूटा फूटा। ये वाइज इसके अंदर जाना है, वो कैसे जाऊं, इधर कोने में आके ऐसे कूद के अंदर कुछ जाऊंगा। अरे यार इधर तो ये तो गेट है, इसका वो बनाना पड़ेगा, रहने दो यार। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, आपको मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर जरूर से कर देना, गुड बाय।